अस्सलाम वालेकुम भाइयों, क्या हाल है। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज की फिर नई अपडेट आ गया है, दोबारा आज वीडियो बनाई है जी। आज की आपको अपडेट देते हैं जी। माशाल्लाह कबूतरों की देख सकते हैं, कबूतर मस्ती में है, दोपहर का टाइम है। तबीयत भी सेट नहीं है रहा, गला ख़राब हुआ है, कोई गले में ज़ख़म से हुआ है। तो ये दाने का टाइम आ गया है। मैंने कहा चलो दाना डालने लगे हैं तो शौक़ करवाते हैं भाइयों को, कबूतरों को साथ। तो चले आए, मैं दाना डालता हूँ, आप शौक़ भी करें कबूतरों का, सारों का। देखें आप माशाल्लाह कबूतर ज़बरदस्त जा रहे हैं मेरे, अल्हम्दुलिल्लाह। बीमार शार नहीं है फ़िलहाल कोई। तो चले आए, दाना डालते हैं इनको जी। चले जी, बिस्मिल्लाह। ये जी दाना डाल दिया सारों को मैंने। ये जोड़ों वाले ब्रीडर है माशाल्लाह, इन सारों को दाना डाल दिया। ऊपर उड़ने वाले हैं जी जितने, उनको भी दाना डाल दिया। ये फैंसी को भी दाना डाल दिया। ये मादियों को भी दाना डाल दिया। खा चुकी है, इनको और डालते हैं दाना।
ये जी माशाल्लाह ब्रीडर है मेरे सारे, देख सकते हैं आप। ज़बरदस्त ब्रीडर है मेरे माशाल्लाह। कबूतर देखें कैसे मस्ती में हैं, पर उठा के देखें माशाल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह से मस्ती में हैं कबूतर सारे मेरे, मज़े में हैं, एक्टिव हैं सारे। देख सकते हैं जी माशाल्लाह मस्ती में कैसे कर रहे हैं कबूतर, मस्ती कड़की फड़की में है जी सारे।
ये जी देख सकते हैं जी, दाना शाना डाल दिया है, पानी डाल दिया है, सारों को चौक शौक दे रहे हैं बच्चे, जोड़े दे रहे हैं बच्चों को चौक शौक के, देख सकते हैं आप। अल्लाह के फजल से ठीक जा रहे हैं कबूतर सारे मेरे। कॉल भी आ गई है, देखते हैं किसकी कॉल है। कज़न की कॉल आ गई है। अस्सलाम वालेकुम। जी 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 आज़ा भाई। उक मांगा या उन्होंने फ़ोटो के हिसाब से मांगा है? मार हाँ 110 रुपये। हाँ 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 अच्छा अच्छा हाँ हाँ बिल्कुल सही। ठीक हो गया। जुम्मा कल तो नहीं आएगा वो। चलो चलो मैं उसे कन्फर्म कर दूँ ना। रेट तो बहुत दिया था वैसे, क्योंकि इतना इतना रेट तो नहीं है। वो होता है फैंसी काम, ज़रा सा हो जाए ज़रा तब हो जाता है। याद हो, क्योंकि काम छोटा है इसलिए फिर रेट ज़्यादा दे रहा है। क्योंकि एक आध कमरा हो ना, ये नहीं आते फिर, मसला ये है ना। एरिया में काम लगे हुए ना, जहाँ मनपुरा रहता है वहाँ पे इनके काम लगे हुए हैं, तो फिर ये आ जाते हैं, क्योंकि इनको अभी किराया नहीं पड़ता। अभी ये स्पेशल ना शाले वैली से आएगा, इसके काम जितने भी हैं यहाँ पे लगे हुए हैं साइडों पर। तो जब वो स्पेशल आएगा वहाँ पे सारी बात सुजुकी लेके आएगा। इनकी अपनी घोड़ियाँ होती हैं, फटे होते हैं प्रॉपर, ठीक है ना। वो फिर इनको किराया शेषा पड़ते हैं ना, तो ये इसलिए फिर रेट ज़्यादा देते हैं। मैं चलो से पहले बात करती हूँ ना, मैं से पूछता हूँ ना, सारी क्लियर करता हूँ कि ये जी सही सही। नहीं नहीं, मैं बात करता हूँ ना, उससे भी कंफर्म कर लेता हूँ। मैं कॉल करता हूँ, पूछता हूँ रेट, तो उसने ज़्यादा दिया वैसे। ठीक हो गया, आप तस्वीरें सेंड करें ना, मैं फिर जो बात होती है मैं करता हूँ आपसे फिर। ठीक हो गया, आप करें सेंड। ओके ओके। भाई भाइयों क्या हाल है? ये देख सकते हैं भाइयों, दाना पानी डाल दिया है, नीचे से और पानी लेके आऊँगा। इन जोड़ों को डालना है, ज़रा पानी कम है। तो मैं इतनी देर जो नमाज आन भी होगी है, नमाज भी पढ़नी है। नमाज कैसे पढ़ते हैं, फिर काम की तरफ निकलते हैं, पाठ मारते हैं। कोई ये तस्वीरें भी सेंड कर दी हैं कज़न ने, कमरे की सीलिंग करवानी है उसने घर में ना। तो वो सीलिंग वाले ने रेट ज़्यादा दिया हुआ है, कोई 100-110 रुपये दिया है।
तो बात करते हैं सीलिंग वाले से, देखते हैं क्या कहता है वो। बस ये 20 मिनट की वीडियो हो जाए तो फिर आपसे इजाज़त मांगते हैं जी, क्योंकि ज़ाहिर बात है काम पे भी जाना है, काम से भी लेट हो रहे हैं। उसके बाद ये क्या कहते हैं उसको, नमाज ही पढ़नी है, लेट हो रहे हैं। तो दाना शाना तो डाल दिया, पानी डाल दिया मैंने कबूतरों को अल्लाह के फजल से। बाकी साथ तो ठीक है, खा पी चुके हैं। असल में भी तो सारी बात है, रोज़ अपडेट दे रहे हैं आपको रोज़ की कि कबूतरों को दाना डाल रहे हैं, बच्चे पाल रहे हैं। ये आगे इंशाल्लाह ताला जब उड़ाना शुरू करेंगे, आगे जाके शौक़ करेंगे हम कबूतरों का, उड़ाएंगे, बाजियाँ लगेंगी, काफ़ी में शुगर मेला होगा, तो फिर आपके साथ जो अपडेट होगी तो आपको मज़ा आएगा माशाल्लाह से। कबूतर देखेंगे आप जब उड़ते हुए। तो अभी तो जारी बात है, मौसम नहीं उड़ाने वाला, तो बच्चे से हम ला रहे हैं दूसरी छत पे ही, तो इसलिए अभी उस तरह का माहौल नहीं बन रहा। तो बस ये महीना डेढ़ ही पर पट्टी दी हुई है सारों को मैंने, कबूतरों को पर पट्टी पूरी हो जाएगी, बच्चों को भी उड़ाएंगे आगे, नए जो बच्चे पाल रहे हैं। तो वह जब आपको अपडेट देंगे, शौक़ कराएंगे उड़ते हुए कबूतरों का, तो आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा देख के। तो इसी के साथ भाइयों इजाज़त दें हमें, इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।